ऐसा दूर से खाना खा रहा है वो, पूरा पैर को पीछे में पूरा दूर से देख के एकदम पूरा हिला हिला के खा रहा है। देखो जैसा वो पैर में उठेगा ऐसे खा रहा है। तू का दांत है बोलो। देखो हाथी मामा वो जाम देने के लिए फिंसी की इस तरफ में आने के लिए जंपिंग करने के लिए कोशिश कर रहा है वो। আরে যা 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 য